नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सुधा है और मैं पनवाड़ी ब्लॉक के जखा गांव से बिलोंग करती हूँ और SLPS वेलनेस की डिस्ट्रीब्यूटर हूँ। और आइए देखते हैं, एक हमें बहुत ही शानदार रिजल्ट मिला है जो हमारे रामपुर गांव से है, जो कि छतरपुर जिला के रामपुर गांव पड़ता है। आइए हम उन माता जी से डायरेक्टली मिलते हैं और उन्हीं से पूछ लेते हैं कि उनको कितना आराम है और कैसा महसूस कर रही हैं वो। नमस्ते माता जी। नमस्ते। क्या नाम है आपका? लल्ला भाई। और आप कहाँ से बिलोंग करती हैं? रामपुर से। जी, आपको क्या समस्या थी? आप ही भर रही थी, खांसी चल रही थी, पेट में गैस बन रहा था। यानी श्वास की समस्या थी? श्वास की समस्या। कब से थी? 2-3 साल हो गए। अच्छा जी, आपने कहीं दिखाया भी होगा? दिखाया भी। कहाँ दिखाया आपने? डॉक्टर के पास किशनगंज। अच्छा, तो आपको काफी पैसा भी खर्च हुआ होगा? खर्चा होगा 20-25 हजार लग गया साल भर की। अच्छा, तो आपको हम इन दवाइयों से कितना आराम मिला है? रुपये में चोर नहीं होता। अच्छा, तो आप हमें उन दवाई दिखा सकती हैं? वो दवाई दिखा सकते बताइए। एक दवाई है, दोस्तों ये हमारी कंपनी का त्रिफला है, दूसरा और ये हमारी कंपनी का इम्यूनोडॉग है, तीसरा है ये, और ये कप डॉग है, चौथा दवाई और ये ब्रश डॉग है। दोस्तों हमने इनको इतने ही प्रोडक्ट दिए थे। और माता जी आप ये दवा कब से यूज कर रही है? 6-7 दिन हो गए। अच्छा, 6-7 दिन से आपको आराम मिल गया। अच्छा, तो लोगों को ये दवा यूज करनी चाहिए कि नहीं? करनी चाहिए। अच्छा, दोस्तों मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ मिस्टर संजू कुमार जी का, जो हमारी कंपनी के MD सर हैं और हमें इन माता जी को दवा नंद किशोर जी के द्वारा पहुँची है। तो आइए हम मिलते हैं नंद किशोर जी से। नंद किशोर जी, आप कितने दिन हो गए इस कंपनी में काम करते करते? हमको 1 महीना हो गया है इस कंपनी में काम करते हुए। अच्छा, तो जो आज हम आपके द्वारा जो शानदार रिजल्ट आया है, आपको कैसा लग रहा है? हमें बहुत अच्छा लग रहा है और हम धन्यवाद चाहते हैं अपने संजू सर जी का, जो कि ऐसे बढ़िया प्रोजेक्ट बनाए हैं और यूज भी आदमी ऐसे कोई समस्या आ जाए तो यूज कर सकता है। बहुत ही रिजल्ट आता है ये WP का, मैं धन्यवाद करना चाहूँगा। तो दोस्तों मैं दोबारा धन्यवाद करना चाहती हूँ अपनी MD सर का। और अगर ऐसी किसी को समस्या हो तो इस कंपनी के जरूर प्रोडक्ट यूज करें।